Hello class, welcome back. Welcome back to your computer class. So class, in the last we have completed our MSW logo, and now we have to start this chapter, that is Microsoft Word 2010. Okay, we have to start this chapter, Microsoft Word 2010. So a brief introduction about this chapter I have already given you in the last class. Okay, now MS Word 2010. Word window, entering text, selecting text in a document, formatting text, saving a document, opening a saved document. These all are what? These all are some of the topics that we have to read in this chapter. ठीक है? Okay. Now see what happened that we have already studied WordPad तो हमने पढ़ा है. Now what is in there in WordPad? WordPad में हमने क्या पढ़ा है? WordPad में हमने कुछ कुछ चीजें पढ़ी, जैसे कि उन कुछ चीजों में क्या है WordPad में हमने देखा वर्ड पैड में कि देयर वी कैन टाइप टेक्स्ट, वी कैन एडिट टेक्स्ट आल्सो. दीज आर द फ्यू थिंग्स दैट वी कैन डू देयर इन वर्ड पैड. वर्ड पैड में ये हम सिंपल सिंपल सी चीजें कर सकते थे. नाउ द नेक्स्ट सॉफ्टवेयर इज एमएस वर्ड, मतलब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड. तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड इज अ बिट Microsoft Word is a bit stronger and powerful software, and it helps you to beautify your text in a more better way. Now let us see. So Microsoft Word 2010. Okay. The Microsoft Word is a word processor program which helps us to write the letter and report beautifully. So Microsoft Word processor is what? It's a program and it helps you to write the letter and report beautifully. You can add borders, shading, tables and graphics in the document. In Microsoft Word, what you can do? You can do lots of things. You can add border to your document. You can add borders, you can add shading, you can add tables and graphics in the document. Now next is what? Starting Word 2010. Starting Word 2010. So Windows must be running to start. Windows must be running to start Word. Follow these steps. Click on the start button. The start menu will appear. So what are the steps to start Word 10? First of all, you have to click on the start button. सबसे पहले आपने क्या करना है? आपने start button पर click करना है. द स्टार्ट मेनू विल अपियर. वॉट विल हैपन? स्टार्ट मेनू क्या होगी? अपियर होगी आपकी स्क्रीन पे. आपकी स्क्रीन पे स्टार्ट मेनू आ जाएगी. नेक्स्ट वॉट यू हैव टू डू? क्लिक ऑन द ऑल प्रोग्राम. देन यू हैव टू क्लिक ऑन द ऑल प्रोग्राम. देन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एंड माइक्रोसॉफ्ट वर्ड. दीज प्रोग्राम, दीज बटन, दीज यू हैव टू ओपन इन अ सीक्वेंस. The Microsoft Word will appear with an empty document. Title document 1. Document 1 करके एक प्रोग्राम आपकी स्क्रीन पे क्या हो जाएगा? ओपन हो जाएगा. Word window. After starting MS Word, you will get a window on your desktop. The Word window displays many items that you can use to create and work with the document.
तो वर्ड विंडो व्हाट इट इज, आफ्टर स्टार्टिंग वर्ड विंडो, आफ्टर स्टार्टिंग एम एस वर्ड यू विल गेट अ विंडो ऑन योर डेस्कटॉप. द वर्ड विंडो डिस्प्लेज मेनी आइटम दैट यू कैन यूज टू क्रिएट एंड वर्क विथ योर डॉक्यूमेंट. नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट, नाउ आई एम गोइंग टू ओपन एम एस वर्ड एंड लेट अस सी वॉट कॉम्पोनेंट्स आर देयर. Okay, so let us open MS Word. So I have already opened it here. Okay, so you can see this is the window screen of MS Word. Okay, कुछ इस तरह का. जब आप MS Word अपनी स्क्रीन पे ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरह की विंडो स्क्रीन आपको नजर आएगी. Okay. Now, let us look about the components. So there are different components like quick access toolbar, title bar, ribbon tab, program control button, ribbon, work area, views of the document, scroll bar, insertion point, file tab, status bar. These all are what? These all are the different type of component इन विंडोज 10. ठीक है, विंडोज 10 में ये क्या है, डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पोनेंट है. नाउ विंडोज 10 अपने प्रीवियस वर्जन से काफी बदल गया है. प्रीवियस वर्जन मीन्स विंडोज 10 अब अपने प्रीवियस वर्जन लाइक जो विंडोज 7 में था उससे काफी हद तक एडवांस हो चुका है और ये डिफरेंट भी हो गया है. काफी सारे डिफरेंसेस यहाँ पे आ गए हैं. नाउ टाइटल बार, द फर्स्ट कॉम्पोनेंट अबाउट विच वी हैव टू रीड इज द टाइटल बार. सो द टाइटल बार इज वॉट, टाइटल बार इज द टॉप मोस्ट बार ऑफ द विंडो दैट डिस्प्लेज द नेम ऑफ द करेंटली एक्टिव वर्ड डॉक्यूमेंट. टाइटल बार इज वॉट, टाइटल बार इज द टॉप मोस्ट बार ऑफ द विंडो दैट डिस्प्लेज द नेम ऑफ द करेंटली एक्टिव वर्ड डॉक्यूमेंट. करेंटली एक्टिव जो वर्ड डॉक्यूमेंट अभी एक्टिव है, जो वर्ड डॉक्यूमेंट अभी स्क्रीन पे है, जो एक्टिव है. ओके, वो उसका नाम शो करते हैं. तो चलो देखते हैं. और अक्सर जो नाम होता है, जैसे दिस इज माई डॉक्यूमेंट वन, तो वहां पे डॉक्यूमेंट वन के नाम से ही सेव होता है. लेट्स सी, देखो यहाँ पे क्या डॉक्यूमेंट 41. वाई? बिकॉज दिस इज माई 41th फाइल. नाउ नेक्स्ट इज फाइल टैब. व्हेन यू क्लिक ऑन द फाइल टैब, अ बैकस्टेज व्यूज अपीयर्स विच रिजेंबल्स अ मेनू. व्हेन यू क्लिक ऑन द फाइल टैब, सो क्लिकिंग ऑन फाइल टैब व्हाट यू विल गेट, वंस यू विल क्लिक ऑन द फाइल टैब यू विल गेट अ बैकस्टेज व्यू. यू विल गेट अ बैकस्टेज व्यू विच रिजेंबल्स अ मेनू, जो कि किसकी तरह दिखेगा, एक मेनू की तरह दिखेगा. इन बैक स्टेज व्यू यू विल फाइंड अ लिस्ट ऑफ कमांड लाइक सेव, ओपन, प्रिंट एसेट्रा. इन बैक स्टेज व्यू वॉट इट विल अपियर विच इन वेन यू क्लिक ऑन द फाइल टैब, अ बैक स्टेज व्यू अपियर विच रिजेंबल्स अ मेनू. इन बैक स्टेज व्यू यू विल फाइंड अ लिस्ट ऑफ द कमांड्स लाइक सेव, ओपन, प्रिंट एसेट्रा. Okay, now next is quick access toolbar. It displays quick access button for the save, undo and redo command. So quick access toolbar is what? It displays the quick access button for the save, undo and redo command. For the save, undo and redo command. Quick access toolbar. Chalo, main abhi file tab and quick access toolbar aapko ek saath show karti hun. But first let us understand what is फाइल क्विक एक्सेस टूल बार. तो देखो नाम से ही क्लियर है और इसके बारे में हमने पढ़ा था, वर्ड पैड में भी हमने इसके बारे में पढ़ा हुआ है. क्विक एक्सेस टूल बार, इट डिस्प्लेज द क्विक एक्सेस बटन फॉर द सेव, अंडू एंड रीडू कमांड. फॉर द सेव, अंडू एंड रीडू कमांड. ओके, लेट अस सी इट ऑन द
program. See, so we have to see the quick access toolbar and the file tab. So first of all, I am going to open the file tab. सबसे पहले I am going to open the file tab. So here I have opened the file tab. मैंने जैसे ही file tab open किया, ठीक है, file tab open करते ही मैंने जैसे ही फाइल टैब ओपन किया, देखो मेरे पास क्या आया, एक बैक स्टेज व्यू मेरे सामने आया. एंड इसके अकॉर्डिंग व्हाट आर द फीचर्स दैट आई एम हैविंग हियर, इन्फो, न्यू, ओपन, सेव एज, ट्रांसफॉर्मेशन, प्रिंट, शेयर, अबाउट, दीज आर द These are the commands that are available here in file tab. So suppose if you want to print your document, suppose you have written something here and now you want to print it. So what? You have to click on the print and then what happened? Then you will be able to print it. Okay, आपने किस पे क्लिक करना है प्रिंट पे, तो उससे क्या होगा, आप प्रिंट कर सकते हो. कि बाय विच मीडियम डू यू वांट टू शेयर योर फाइल, फॉर बाय मेल और व्हाट, देन यू हैव टू क्लिक ऑन वेयर, देन यू हैव टू क्लिक ऑन द शेयर. नाउ सपोज यू वांट टू सेव योर फाइल, सो यू हैव टू क्लिक ऑन द सेव बटन. सो बाय क्लिकिंग ऑन सेव बटन व्हाट हैपेंड, द फाइल ऑन विच यू आर करेंटली वर्किंग, यू कैन सेव दैट फाइल, द फाइल ऑन विच यू आर करेंटली वर्किंग, यू कैन सेव दैट फाइल विद द हेल्प ऑफ सेव एज बटन. Okay, now similarly if you want to open any other file apart from the new file, suppose you want to open any other file, so what you have to do, you have to click on the open. Okay, and if you want to open a new file, then you have to click on the new button. That's it, this much is thing is there. Okay, this much is clear. So this is about what? This is all about the file tab. File tab is what? It's a backstage view where you can get the commands like new, open, save as, print, share. Got it? Okay. Okay, so after the file tab, title bar, file tab, now next is what? Quick access toolbar. Now, let us see about the quick access toolbar. Now see, here you can see this option is what? Quick access toolbar. ठीक है? Or wait, let me show you where we can get quick access toolbar. Quick access toolbar we have already read in MS, WordPad. So next is what? Ribbon. Now what is ribbon? It displays a group of related command in tab. Each tab offers shortcut button to the common task. Ribbon is what? Ribbon. It displays a group of related command in tab. Each tab offers shortcut button to the common task. Okay, so ribbon displays a group of related command in tab. Each tab offers shortcut button to common task. Okay, now moving ahead, let us see the ribbon. Now this is what, this area that ma'am is outlining, this is what, this area we call as ribbon. ये जो area ma'am outline कर रहे हैं इन्हीं को हम क्या कहते हैं, we call ribbon. Why? Because देखो जब हमने home tab पे click किया तो सारे home tab पे जितने related command थे, जितने command हमने चाहिए थे,
वो सारे कमांड क्या हो गए, यहाँ आ गए हैं। होम टैब में जितने कमांड हमें चाहिए थे वो सारे कमांड हमारे स्क्रीन पे इस तरह से आ गए हैं। देखो अब यहाँ पे जो कमांड है दे आर इन देयर पिक्टोरियल फॉर्म है ना, तो इट इज इजी फॉर अस टू रिकॉग्नाइज एंड यूज इट। सो दिस इज नोन एज रिबन टैब। Now after the ribbon, next is what insertion point. After the ribbon, next topic is what? Next topic is here, insertion point. Now what is there in insertion point? Insertion point means what? Insertion point means that point जहां से हम क्या कर सकते हैं, जहां से हम अपने टेक्स्ट को लिख सकते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, वी कॉल दैट इंसर्शन पॉइंट। इंसर्शन पॉइंट क्या होता है, इंसर्शन पॉइंट एक ब्लैंक, एक स्ट्रेट ब्लैंक फ्लैशिंग लाइन होती है, वो हमारी स्क्रीन पे क्या करती है, ब्लिंक करती रहती है, ठीक है, एक ब्लिंकिंग लाइन हमारी स्क्रीन पे होती है और हम उसे बोलते हैं इंसर्शन पॉइंट। इंसर्शन पॉइंट इज अ फ्लैशिंग लाइन ऑन द स्क्रीन दैट इंडिकेट वेयर द टेक्स्ट यू टाइप विल अपीयर। जहां पे हमारे स्क्रीन पर माउस कर्सर दिखेगा, माउस कर्सर की तरह एक लाइन जो कि ब्लिंक करेगी, उसी को हम बोलते हैं वी कॉल दैट ओनली इंसर्शन, ठीक है, उसी को हम क्या बोलते हैं, वी कॉल दैट इंसर्शन पॉइंट। ओके, सो दीज आर द व्हाट, दीज आर द वेरियस कंपोनेंट ऑफ द एमएस वर्ड। नाउ नेक्स्ट इज वॉट, रिबन टैब। ओके नेक्स्ट इज वॉट, रिबन टैब। नाउ ईच टैब प्रोवाइड अ सेट ऑफ टूल्स रिलेटेड टू अ पर्टिकुलर टास्क। जैसे आपने जब वर्ड पैड पढ़ा तो वर्ड पैड में आपने क्या देखा, जब आपने वर्ड पैड पढ़ा तो वर्ड पैड में आपने देखा टू टैब्स हो गया, होम टैब एंड व्यू टैब, एंड होम एंड व्यू टैब के नीचे क्या आपने देखा, होम टैब एंड व्यू टैब के नीचे उन्हीं से रिलेटेड कमांड होते थे। जैसे होम टैब के नीचे सारे वो कमांड होते थे जिनकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, होम टैब के नीचे सारे वो कमांड होते थे जिनकी मदद से हम क्या करते थे बेटा, अपने डॉक्यूमेंट को ब्यूटीफाई करते थे, एंड व्यू कमांड में सारे वो डॉक्यूमेंट होते थे जिनकी मदद से हम क्या कर सकते थे, अपने डॉक्यूमेंट को क्या करते थे, व्यू कर सकते थे। तो सिमिलरली व्हाट इज रिबन टैब, ईच टैब वेदर इट इज होम, इंसर्ट, रिव्यू, व्यू, व्हाटएवर इट इज, प्रोवाइड अ सेट ऑफ टूल्स रिलेटेड टू अ पर्टिकुलर टास्क दैट यू आर लाइकली टू परफॉर्म, फाइन, सो दैट वी कॉल रिबन। Now after the ribbon next is views of the document. Views of document provide access to five different views of your document. Views of the document provide access to the five different views of the document. ठीक है, now the next is scroll bar. After the views of the document, so views of the document I have shown you yesterday. That there are particularly five views. ठीक है, five views are there. ठीक है, मतलब कि MS Word में हम what we can do? That in MS Word we can view our document in five types. Five types से हम अपने document को view कर सकते हैं। नेक्स्ट इज स्क्रोल बार। स्क्रोल बार हेल्प यू टू मूव द कंटेंट्स ऑफ अ डॉक्यूमेंट अप डाउन राइट एंड लेफ्ट, अप डाउन राइट एंड लेफ्ट। ठीक है, स्क्रोल बार हेल्प यू टू द मूव द कंटेंट
Okay, so the scroll bar. Scroll bar help you to move the content of the document up, down and right. ठीक है, स्क्रोल बार इट हेल्प यू टू मूव द कंटेंट ऑफ अ डॉक्यूमेंट अप डाउन एंड राइट एंड नेक्स्ट इज व्हाट स्टेटस बार. नाउ लेट अस सी द स्क्रोल बार एंड स्टेटस बार हियर. ओके चलो दोनों देखें, स्टेटस बार एंड स्क्रोल बार. ओके नाउ here you can see यहां पे आप देख पा रहे हो कि इधर एक रॉड टाइप शेप है. इधर क्या है, एक रॉड टाइप शेप है मेरी स्क्रीन पे, है ना. वेट अ मिनट, देखो यहां पे देखो एक रॉड की तरह शेप है. This is what we called scroll. इसी को हम क्या बोलते हैं, we call it scroll. इसी को हम क्या बोलते हैं बेटा, we call it scroll. तो जब scroll को जब हम ऊपर नीचे दाएं बाएं करेंगे तो what happens, जब हम scroll को ऊपर नीचे दाएं बाएं करेंगे तो it will move the document. Let us see. अगर मैं स्क्रॉल को पकड़ के नीचे ले जाऊं तो देखो मेरा डॉक्यूमेंट कहाँ आ जा रहा है, नीचे आ जा रहा है. नाउ नेक्स्ट इज स्टेटस बार. नेक्स्ट इज व्हाट, स्टेटस बार. तो देखो स्टेटस बार में यू कैन सी पेज वन ऑफ वन, जीरो वर्ड्स. व्हाई जीरो वर्ड्स, बिकॉज आई हैवंट रिटन एनीथिंग येट. नाउ सपोज इफ आई वॉन्ट टू टाइप, हियर आई एम गोइंग टू टाइप एंड इफ बट ऑल्सो. ठीक है, दीज आर द फोर वर्ड्स आई हैव टाइप्ड हियर. ठीक है, ये मैंने टाइप किया. अब देखो जब मैं स्टेटस बार पे जाऊंगी तो देखो पेज इज वन ऑफ वन, बाय बिकॉज मैं अभी पेज वन पे ही हूँ. देन वर्ड इज फोर, फोर वर्ड्स आर हियर. ठीक है, अब यहाँ पे देखो मुझे पता भी चल रहा है वर्ड फोर, कैरेक्टर टोटल कितने हैं, 12, दैट टू विदाउट स्पेस. Character with space is 15 and paragraph is 1. Okay, now ठीक है, scroll bar, status bar कर लिया. Now next is program control button. तो देखो प्रोग्राम कंट्रोल बटन तो ये तो हम हर जगह देखते हैं, वेदर इट इज टीम की मीटिंग, वेदर इट इज माइक्रोसॉफ्ट पेंट, वेदर इट इज वर्ड पैड. ये तीन बटन मैक्सिमाइज एंड क्लोज बटन, ये तीन बटन तो हर जगह होते हैं. लाइक देयर हियर ऑल्सो minimize, maximize and close button. This is what restore down. Okay. Now next is what program control. After the program control button, next they are having work area. अच्छा ये अच्छा है work area. देखो अपनी स्क्रीन पे ये जो पूरी वाइट स्क्रीन आपको दिख रही है, ये आपकी स्क्रीन पे जो ये पूरा वाइट दिख रहा है, दिस इज व्हाट, दिस होल एरिया, दिस इज व्हाट, दिस इज वर्क एरिया. इसी को हम क्या बोलते हैं, वी कॉल इट एज
वर्क एरिया है ना, ये व्हाइट स्क्रीन है, ऐसे वर्क एरिया कहते हैं। व्हाई वी कॉल इट वर्क एरिया, बिकॉज व्हाट हैपेंड, वी वर्क हियर ओनली, हम यहीं पे वर्क करते हैं। ओके After the work area, next is what? Creating a new document. Now the question arises, how we can create a new document? मतलब अभी तक हमने सारे components के बारे में पढ़ लिया, अब ये हमें बताने जा रहे हैं कि कैसे हम अपनी विंडोज स्क्रीन पे एक नए डॉक्यूमेंट को बना सकते हैं। क्रिएटिंग अ न्यू डॉक्यूमेंट इज लाइक राइटिंग ऑन अ फ्रेश न्यू पीस ऑफ पेपर। So in Microsoft Word, what happened when you create a new document? It seems like you are creating a what? You are writing on a fresh new paper. जैसे न्यू न्यू कॉपी के फर्स्ट फर्स्ट पेज पे लिखते हैं ना, तो कुछ वैसा ही फील आता। आप न्यू कॉपी के फर्स्ट पेज पे लिखते हो ना, जब आपका पेज भर जाता, सपोज यहाँ पे भी वैसा हुआ कि आपका, आपने एक डॉक्यूमेंट पूरा कर लिया, नाउ यू वॉन्ट अ न्यू डॉक्यूमेंट, ठीक है, आपने एक नया डॉक्यूमेंट बनाना है। तो आपने क्या किया फिर, जब आपको एक नया डॉक्यूमेंट बनाना है तो फिर आपने क्या किया, आप कैसे करेंगे? यू हैव टू गो ऑन द फाइल टैब, देन न्यू, देन ब्लैंक शीट। ओके फाइन, लेट अस सी हियर। क्रिएटिंग अ न्यू डॉक्यूमेंट इन इज लाइक राइटिंग ऑन अ फ्रेश पीस ऑफ पेपर। ईच टाइम यू क्रिएट अ डॉक्यूमेंट, यू आर प्लेसिंग अ न्यू पीस ऑफ पेपर ऑन योर स्क्रीन। तो जितनी बार आप न्यू क्लिक करोगे, उतनी बार इट विल सीम्स लाइक दैट यू आर राइटिंग ऑन अ फ्रेश पीस ऑफ पेपर, ऐसा लगेगा जैसे आप फ्रेश पीस ऑफ पेपर लिख रहे हो। ओके, नाउ लेट अस डू, नाउ लेट अस प्रैक्टिस दिस इन एमएस। तो क्या किया, लेट अस ओपन एमएस वर्ड फर्स्ट। फाइल पे गए एंड क्लिक ऑन न्यू। देखो क्या किया, फाइल पे गए, देन कहां क्लिक किया, देन क्लिक किया न्यू पे। ओके, सो क्लिक डॉट न्यू। न्यू में देखो हमें किस पे क्लिक करना है, ब्लैंक डॉक्यूमेंट में। न्यू पे हमें किस पे क्लिक करना है, वी हैव टू क्लिक ऑन दिस ब्लैंक डॉक्यूमेंट। सो वी हैव क्लिकड ऑन द ब्लैंक डॉक्यूमेंट और हमारे स्क्रीन पे क्या हो गया, एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट हमारी स्क्रीन पे आ गया। तो दिस इज हाउ यू ओपन अ प्रोग्राम इन एमएस वर्ड। क्लिक ऑन द फाइल टैब, बैक स्टेज व्यू विल अपियर, क्लिक ऑन द न्यू बटन, क्लिक ऑन द ब्लैंक डॉक्यूमेंट इन द टेम्पलेट टेम्पलेट लिस्ट, ठीक है, देन क्लिक ऑन क्रिएट, देन वॉट, क्लिक ऑन द क्रिएट बटन एंड योर डॉक्यूमेंट विल गेट क्रिएटेड। गॉट इट, समझ में आई, इतनी बात तो सबको समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो क्या किया, क्रिएट किया न्यू डॉक्यूमेंट। अगला है एंट्रिंग टेक्स्ट। तो अभी हमने पढ़ा इंसर्शन पॉइंट के बारे में, अभी हमने किसके बारे में पढ़ा, अभी हमने पढ़ा है इंसर्शन पॉइंट के बारे में। तो जब अभी हमने इंसर्शन पॉइंट के बारे में पढ़ा, तो दैट मीन द टेक्स्ट कैन बी एंटर्ड विद द हेल्प ऑफ वर्ड, विद द हेल्प ऑफ अ कीबोर्ड। टू एंटर द टेक्स्ट फॉलो द फॉलोइंग स्टेप। तो यू हैव टू स्टार्ट टाइपिंग फ्रॉम द इंसर्शन पॉइंट ओनली। ओके, सो क्लास, इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल सी हाउ वी कैन टाइप ऑन एमएस वर्ड, एंड टिल देन टेक केयर, गुड बाय।